चलिए आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में और शुरू करते हैं आज के मुख्य विषय पर चर्चा। गुरु जी कहते हैं अक्सर कि नज़ला हमारे शरीर में अधिकांश रोगों की जड़ है, ऐसा कहा जाता है कि लेकिन नज़ला तो एक बहुत सामान्य जुकाम को इस नाम से हम जानते हैं कि जुकाम हो गया, नज़ला हो गया और बहुत ही सामान्य होता है, बाजार से कोई दवाई लेके 10 से 15 मिनट में वो व्यक्ति ठीक भी हो जाता है। तो क्यों नज़ले को इतना विशाल कहा जाता है कि ये शरीर के हर रोगों की कहीं ना कहीं जड़ होता है? देखिए, हमारा शरीर चलता है इन 3 चीज़ों से है। अच्छा। वात, पित्त और कफ। जी। कफ नज़ला ही है। अच्छा। अब यदि ज़रूरत से ज़्यादा थोड़ा नज़ला हो गया तो आपके नाक से तो जैसे पानी की टूटी रिश्ती ऐसे पानी रिश्ता है। धार बहने लगती है। हाँ, और आप उसको अंदर को सटते हैं तो गले में जाके जम जाता है, तो वो बलगम बनता है। बलगम बनता है, बोलने की तकलीफ होती है। अब एंटीबायोटिक दवाइयाँ खा के इसको दबा तो जरूर देते हैं, परंतु उसके साइड इफेक्ट बहुत बुरे होते हैं। अच्छा। और जिसका नज़ला बिगड़ गया उसके जवानी में बाल सफ़ेद हो गए, बालों पे आया तो बाल सफ़ेद हो गए, झड़ गए, दांतों पे आया तो दांत हिलने शुरू हो जाते हैं और खाया पिया नहीं जाता, आंखों पे आ गया तो आंखों की रोशनी चली गई। जिस साइड भी भागेगा वो ईसा कंडम। यानी नज़ला हमारे पूरे शरीर में चलता है। हाँ, अब जोड़ों पे रुक गया तो गठिया हो गया। इस नज़ले को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास एक सैकड़ों दवाइयाँ हैं, परंतु उपचार वही करना चाहिए जो बिल्कुल सस्ता हो और जिसमें ज़्यादा बंजसे ना हो। तो इसके लिए उपचार सबसे अच्छा है पीपल का पंचांग, पीपल की छाल, पीपल के नरम पत्ते, पीपल के डंठल, पीपल पे गिदारी आती है, पुराना पीपल का पेड़ है, उसमें आती है, डैनों से जड़ी छूटती है, जो लताएं निकल रही होती हैं। हाँ, ये पांचों चीज़ें बराबर मात्रा में लेके कूट के पीस के पाउडर बना लें। आप 1 किलो पाउडर है तो इसको 16 लीटर पानी में घोल के रख दें। 24 घंटे पानी में रहने के बाद इसको उबालना है। जब आपका 16 लीटर पानी का 4 लीटर पानी लगे 12 लीटर खत्म हो गया तो इसको छान लें। छान करके इस पानी को फिर दोबारा उबालें। अब ये एक किस्म का सूप जैसा बन जाएगा। अब इसको किसी भी कांच की बोतल में साफ करके रख लें, ये आपको 1 साल तक काम देगा। जब भी कभी आपको जुकाम हो जाए तो इसको बल्कि रखने से पहले 1 किलो कुजा मिश्री या सेला मिश्री का शरबत बना लें। अब ये शरबत भी उसमें मिला करके फिर इसको दोबारा उबालें और जब ये जो शरबत के बीच में पानी का सूप जैसे फिर इसका घोल रह गया, अब इसको बोतल में रख लें आप। अब इसमें से 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम को दांतन कूड़ा करने के बाद लें। ऊपर से गाय का या बकरी का दूध है तो सोने पे सुहागा में गुनगुना पानी ले लें। अब सबसे पहले तो आपके गले में जो आपका नज़ला रुका था वो इसने ऐसे साफ करना जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के इस्तेमाल करती है और ये पखाने के द्वारा निकलेगा। और जो आपका सिर के अंदर नज़ला था वो भी पिघल करके गले के द्वारा पेट में जाएगा, सीधा नाक से नहीं निकलेगा। ये इसके अंदर की विशेषता है। और ये विचार जिस भी रोगी ने किया उसने 20 साल पुराने नज़ले को भी 1.5 महीने में बिल्कुल स्वस्थ कर लिया। और जिसका नज़ला बिगड़ जाता है उसको नींद नहीं अच्छी आती, टुटना नींद आती है और उसका काम करने में मन नहीं करता, हमेशा शरीर में थकावट रहती है। और यदि एलोपैथिक दवाइयाँ खा के थोड़ी देर के लिए शरीर में गर्मी दे भी लेता तो उसका उल्टा नुकसान होता है। फिर उसको गठिया, गैस, शुगर, बीपी सैकड़ों रोग पैदा कर देता है। और इससे ज़्यादा नज़ला बिगड़ जाए तो पाँव की एड़ियों में भयंकर दर्द होता है, पिंडलियों में भयंकर दर्द होता है। फिर रोगी बार बार डॉक्टरों के हकीमों के चक्कर काटने परंतु लाभ नहीं होता। और यदि आपने पीपल का पंचांग का सत्व निकाल के रख लिया है तो इस रोग को जड़ से समाप्त कर देता है।